नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल नॉलेज साथी पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक हर्ब के बारे में। एक ऐसी हर्ब जो सभी ब्रीदिंग इन्फेक्शंस में काम आती है। साथ ही साथ ये खांसी और जुकाम में भी बहुत लाभदायक है। तो इस हर्ब के बारे में जानने के लिए अंत तक बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। दोस्तों, लवंगादिवटी एक आयुर्वेदिक औषधि है जो मुख्य रूप से सभी श्वसन रोगों में प्रयोग की जाती है। इस औषधि का सेवन करने से सभी प्रकार की खांसी में आराम मिलता है। खांसी चाहे सूखी हो या कफ वाली, दोनों ही तरह की खांसी में लवंगादिवटी बहुत लाभदायक है। यह औषधि श्वसन संक्रमण यानी कि ब्रीदिंग इन्फेक्शन, कफ, बार बार खांसी होना, खांसी का धस उठना एवं जुकाम आदि के उपचार में ये सफलतापूर्वक यूज की जाती है। तो इसमें होता है लौंग, बहेड़ा, पीपल, सागर टिकल, काकड़ा श्रृंगी, दाडिम तुक, दालचीनी, खैरसार, मुलेठी सत्वा, मुनक्का, आक के फूल, नौसादर, कपूर और सुहागा। तो ये मेडिसिन इस सभी इंग्रेडिएंट से मिलकर बनी होती है। दोस्तों, अब हम जानते हैं लवंगादिवटी के बेनिफिट्स क्या क्या हैं। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि लवंगादिवटी के और क्या क्या बेनिफिट्स हैं। इनको हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले लवंगादिवटी को बहुत से रोगों में सफलतापूर्वक यूज किया जाता है, जैसे कि छाती में कफ या बलगम जमा होने पर, बार बार खांसी होने पर, सूखी या कफ वाली खांसी आने पर, सांस लेने में दिक्कत होने पर, गले में खराश होने पर, दमा, श्वास या अस्थमा होने पर, मुंह के छालों में भी लवंगादिवटी यूज की जाती है। सर दर्द में भी लवंगादिवटी को हम यूज कर सकते हैं, या फिर सामान्य सर्दी जुकाम होने पर भी हम इसको यूज कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इस दवाई की डोज क्या है और उसको कितनी क्वांटिटी में आपको लेना है और किस तरीके से लेना है। तो इस दवाई की 1 से 2 गोली दिन में 4 से 5 बार चूसने पर आराम मिल जाता है। इस दवाई को चूस कर ही सेवन करना चाहिए। बच्चों में भी यह दवा सुरक्षित है, लेकिन बच्चों में इस दवा के सेवन से पहले हमें चाइल्ड स्पेशलिस्ट की सलाह जरूर लेनी चाहिए। अधिक जानकारी के लिए अपने डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, हम बात करते हैं प्रिकॉशंस की। इस दवाई को लेने से पहले हमें क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। तो गर्भवती स्त्री यानी कि प्रेग्नेंट महिला को इसके सेवन से बचना चाहिए, या फिर अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही इसका प्रयोग करना चाहिए। अगर कोई और दवा चल रही है तो भी इसका सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। जिन लोगों को पित्त अधिक बनता है वो लोग इसका सेवन कम मात्रा में कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, इसके ओवरडोज से भी हमें बचना चाहिए। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और कोई भी दवाई लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।